सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज की इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो अपने सैमसंग के फ़ोन के अंदर आप अपने जो इन्फॉर्मेशन साउंड होता है उसे कैसे साइलेंट कर सकते हो। ठीक है, तो इस वीडियो में वो बताने वाला हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वाली वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको सिंपली पहले सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन करते ही यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। सिंपली आप साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना। उसको क्लिक करने के बाद ठीक है, यहाँ पे आप सबसे ऊपर ही आपको सबसे ऊपर दो ऑप्शन मिलेंगे, रिंगटोन एंड इन्फॉर्मेशन साउंड्स का। ठीक है, हम सिंपली इन्फॉर्मेशन साउंड के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इन्फॉर्मेशन साउंड के ऑप्शन पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको बतेरी जितनी भी ये है, आपको इतनी सारी क्या बोलते हैं साउंड्स मिल जाएंगी। बट आपको अगर साइलेंट करना है तो आप सबसे ऊपर आपको एक साइलेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, आप साइलेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। ये साइलेंट हो चुका है, आप देख सकते हो। ठीक है, आप इसी तरह अपने जो भी सैमसंग के फ़ोन के अंदर अपने इन्फॉर्मेशन साउंड को साइलेंट कर सकते हो। तो इसको बैक भी कर देना, ये सेट हो जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। चलिए वीडियो को खत्म करते हैं यहीं पर।